एक सुंदर भारतीय गांव में एक मेहनती किसान अपने खेत में आंवले की खेती करता है। पेड़ों पर ढेर सारे हरे और चमकदार आंवले लगे होते हैं। एक दिन जंगल से बहुत सारे शरारती काले कबूतर आते हैं। वे खेत में घुसकर आंवले खाने लगते हैं और आंवले के पेड़ों को तोड़कर फेंक देते हैं। किसान यह देखकर दुखी और गुस्से में हो जाता है। किसान एक चाल चलता है। वह खेत में एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदता है, उसे सूखी घास से ढक देता है और ऊपर आंवले रख देता है। फिर वह झोपड़ी में छिपकर इंतजार करता है। थोड़ी देर में काले कबूतर वापस आते हैं, आंवले देखकर खुश हो जाते हैं और बिना देखे ही कूद पड़ते हैं और गड्ढे में फंस जाते हैं। किसान बाहर आता है और उन्हें पकड़ लेता है। काले कबूतर हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते हैं। किसान उनका दिल से माफ़ कर देता है। इसके बाद किसान और काले कबूतर दोस्त बन जाते हैं और गांव में मिलजुल कर खुशी से रहने लगते हैं।